अखिल भारतीय कला गौरव सम्मान एंड वी हैव इंटरनेशनली acclaimed persons here and really happy that Shrimati Neena Sabnani, Ranjit Singh Toniji, Sant PC, Fani Elaji, Suresh Iriyat, and I'm also very thankful to Shri Jai Kumar Ji, who is here, my principal of the college, Rishi Acharya, invited guests, and dear students. I am 100% sure we have, best future for animation. And why I am making this statement? Because I have four grandsons, and the day they come from school, they get hold of mobile and they are on animation films. And to what extent, even if we shout, they are not able to listen. And the concentration which they have is unparalleled. That itself indicates, because the number is also huge. And rightly said by him, population can be an asset. But leaders justifying their failure, they talk about population as a liability. In fact, population can be real asset also. When we want to create animation industry for all these students who are in millions, and they will be there to receive you. I must thank Rishi Acharya for two things. One, eager senior people, knowledgeable people, applied knowledge experts who have gone through difficult period but not left the field. And such people who are eager to share their knowledge, their experiences, and also trying to give you what difficulties you are supposed to face to reach to this stage are here to share their knowledge. And here our students are eager to see that they become successful in life, and they want guidance from senior people, what are the plus and what are the minus points, and how to go about it. And both of them have been brought together by Rishi Acharya. And here also I want to mention, the Salim is also here, who is also in the same field dealing with the students. I always felt, knowledge, by sharing knowledge, you become more knowledgeable. Students are here who have better enthusiasm, and they will be able to question you on many new things which they are facing in their classes and they don't have proper answer. Finance, as far as finance is concerned, students, please understand, that is absolutely last requirement. That's a last requirement for successful life. People think that's the first requirement. That's absolutely not true. If you have a knowledge of a particular subject, and that knowledge is so perfect that no one will be able to bypass you, so aapko pehle apne zindagi mein kisi bhi field mein jana hai, us field ke kisi bhi ek branch ka itna knowledge rakho ki jaisa in yahan pe baithe hue रेलवार साहब में बैठे हुए हैं, जब एनिमेशन का नाम लिया जाता है तो उसके साथ में इनका नाम लिया जाता है। इसी तरीके से जब भी आप किसी फील्ड में जाएंगे, इतना नॉलेज एक उस ब्रांच का रखो कि उस ब्रांच का नाम जब लिया जाएगा उसके साथ में आपका भी नाम लिया जाएगा।
दूसरी चीज है हार्ड वर्क. हार्ड वर्क की बातें तो आपने बहुत बचपन से सुनी होगी, सब लोगों ने इसी बात को कहा है हार्ड वर्क. लेकिन हार्ड वर्क को एक्चुअली करने के लिए बहुत हार्ड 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 काम करना पड़ता है. मुझे लगता है कि इसमें से जितने लोग ये पांचों स्टेज का हार्ड वर्क करेंगे वही अपने हुनर को अपने नॉलेज को आगे बढ़ाने की बात कर पाएंगे. तीसरी चीज जो है जो कामयाबी के लिए बहुत जरूरी है वो ऑनेस्टी है. ऑनेस्टी सभी के साथ. अभी एक बात कही गई कि जो लोग आपको जोर से बात करते हैं क्लास में, आपको कुछ ऐसी वैसी भी बात कर जाते हैं, वो सबसे ज्यादा आपको चाहते हैं. ये आपको समझना जरूरी है, वरना फॉर्मेलिटी की बात करके वो चले जाएंगे लेकिन आपसे अटैचमेंट नहीं होने की वजह से वो गुस्सा भी नहीं करेंगे. आपको इस बात को समझना चाहिए वही टीचर है जो आपके फेलियर को ये समझता है कि मैं फेल हो रहा हूं तुम नहीं, और उसके लिए गुस्सा करता है. यू आर कैपेबल बट यू आर नॉट डूइंग इट. दैट इज द मैसेज ही वांट्स टू कन्वे. सो प्लीज रिमेंबर दैट आल्सो. एंड देयरफॉर व्हाट इज रिक्वायर्ड इज थ्री: परफेक्ट नॉलेज, हार्ड वर्क एंड ऑनेस्टी. पैसा किधर है इसमें? ये तीन चीजें जिनके पास है पैसा लेके लोग पीट लगेंगे आपके पास, पीछे लगेंगे. आप किसी भी सक्सेसफुल आदमी से बात कीजिए, पैसा बाद में उसका नंबर लगता है. और बैंक किसके लिए है? बैंक भी पैसा लेके घूम रहे हैं, उनका एक ही काम है पैसा देना, दूसरा कोई काम नहीं उनके पास. मैं बैंक के चेयरमैन हूं इसके लिए कह रहा हूं. हमारा ये मानना है कि आप अपने कैपेसिटी को इतने हद तक बढ़ा दीजिए कि लोग पैसे देकर या आपके पास इन्वेस्टमेंट करके खुश हो जाए कि मैंने दो काम किए, एक तो मेरे पैसे को मैंने डबल कर लिया और साथ साथ में एक आने वाले बेहतरीन बच्चे को या स्टूडेंट्स को मैंने आगे बढ़ाने का भी काम किया. और ऐसे लोगों की तादाद बहुत है. अगर आप चाहते हैं कि आप इतनी गारंटी के साथ कह सकते हैं कि आपके नॉलेज से आप कामयाबी से पैसे कमा सकते हैं तो मेरे पास आइए, फिर मैं पैसा लगाने के लिए तैयार. इट्स अ बिजनेस और कोई पैसे की कमी है नहीं. और जहां आप जो बैठे हैं आपके मालूमात के लिए मैं कह रहा हूं कि इस कैंपस में फर्स्ट स्टैंडर्ड से सब बच्चे हमारे पास ऑनलाइन है. दे आर 14,000 एंड दे आर फ्रॉम स्लम्स. मेरे पास 1 GB की इंटरनेट लाइन है. हिंदुस्तान के भारत के किसी भी कॉलेज में नहीं, किसी यूनिवर्सिटी में भी नहीं है. क्योंकि मेरा ये मानना है कि अगर आपको बच्चों को नज़दीक लाना है नई चीज़ों के लिए तो वो चीज़ें इतनी टेंटिंग बना देना चाहिए कि वो पुरानी चीज़ों को भूल जाए और नई चीज़ों को अपनाने का काम शुरू कर दे. और उसका एक रिक्वायरमेंट है स्पीड. फर्स्ट स्टैंडर्ड में हमारे पास ये बच्चे 5 साल के बच्चे हैं मेरे पास, 14,000 फ्रॉम स्लम्स एंड दे मेक कंप्यूटर्स. गिव देम ऑल पार्ट प्रो पार्ट्स एंड दे विल मेक एंड गिव इट टू योर कंप्यूटर. मोबाइल के पास फेंक दीजिए, 5 साल के बच्चों की बात कर रहा हूँ, मैं झुग्गी झोपड़ी के बच्चों की बात कर रहा हूँ. इसके लिए यहाँ पर भी गरीब बच्चे होंगे, यहाँ पर भी नेगेटिव सर्कमस्टेंसेस से आए हुए बच्चे होंगे. मैं खुद इस पूना शहर में 15 रुपए लेकर आया हूं. और बड़े शहरों के अंदर स्किल के लिए, नॉलेज के लिए, सारी चीजों के लिए बहुत स्कोप है. और पैसा ये बड़ा प्रॉब्लम हो ही नहीं सकता. तो हम चाहते हैं कि आप इन सारी चीजों पे भरोसा कीजिए. अच्छे लोग बहुत हैं, बुरे लोग कम है इस मुल्क में. इस भारत की सभ्यता ये कहती है, कल्चर ये कहता है कि देने में खुशी का एहसास करो. और नॉलेज देने में भी है और मदद करने में भी है, सारी चीजों पे यहाँ पर कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं है. तो गरीब बच्चों को ये मैं कहता हूँ कि आप उसमें इंसल्ट कॉम्प्लेक्स रखने की कोई जरूरत नहीं है.
आपको फाइनेंस मिलेगा, जहां से भी मिलना चाहिए वहां से भी मिलेगा, जहां आप एक्सपेक्ट नहीं करते वहां से भी मिलेगा, क्योंकि अच्छे लोगों की रिक्वायरमेंट ज्यादा है और उनका सप्लाई कम है। और आप जानते हैं इकोनॉमिस्ट का रूल है, जिस चीज की डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है उसकी वैल्यू ज्यादा है। और एनिमेशन एक ऐसी इंडस्ट्री है, इसके बारे में अभी आपने कहा, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने नौजवानों को एक होप दी कि आप भी जीत सकते हैं और जीतने के लिए जो कुछ भी रिक्वायरमेंट है आपके पास है। और मैं ऋषि आचार्य को ये कहना चाहूंगा कि आप जितना आगे बढ़ना चाहते हैं बढ़े, जितनी चीजें हैं आपको आपको जरूरत है हम देंगे आपको, क्योंकि आखिरी में एजुकेशन की सिस्टम पूरी बदल रही है। अब ब्लैक बोर्ड और चॉक से पढ़ने का मामला अगर आता है तो मैं तो खुद जानता हूं ये क्रिमिनल ऑफेंस होगा आने वाले दिनों में। ब्लैक बोर्ड चॉक से पढ़ाना पड़े तो क्रिमिनल ऑफेंस उनको जेल में डालना जरूरी हो जाएगा, क्योंकि जो स्पीड से दुनिया आगे बढ़ रही है, जो चीज स्पीड से नॉलेज एक्वायर करने के तरीकेकार बदल रहे हैं, ब्लैक बोर्ड चॉक से आप क्या करोगे पढ़वा कर। आज 90% के ऊपर बच्चे अभी भी ब्लैक बोर्ड चॉक में हैं, और बहुत ऐसे स्कूल हैं वहां जो ब्लैक बोर्ड भी अभी तक नहीं पहुंचा है। तो हमारा ये कहना है कि ये बदले हुए हालात में आप लोगों को बदली हुई टेक्नोलॉजी से जुड़कर काम करने का जो मौका मिला है वो इटसेल्फ इज अ रेवोल्यूशन फॉर यू, तो बहुत बड़ा रिक्वायरमेंट है। अब आने वाले दिनों में हम सारी की सारी चीजें टीचर नहीं होगी, क्लास में टीचर नहीं होगा, और जो चीजें हम आज टीचर को वहां ठहरने के बावजूद दे नहीं सकते वो तो एनिमेशन से दी जाएगी। समझो हम बच्चों को गरीब बच्चों को स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, हाथ पैसा उनको लाना चाहिए। मेरे को नहीं लगता अभी तक 100-150 पीढ़ी में घर वालों ने कभी भी अपने बच्चों को हाथ पैसा धोना सिखाया होगा। गरीब घरों दांत कैसा साफ करना एनिमेशन से आप बता पाओगे, जो उनको कभी कभी सीखने को नहीं मिलता था। ये चीजें इतनी छोटी छोटी चीजें हैं, लेकिन एक सोसाइटी को अगर आगे बढ़ाना है, कल्चर सोसाइटी बनाना है, डिसिप्लिन सोसाइटी बनाना है, क्लीन सोसाइटी बनाना है, ये सारी चीजों का एजुकेशन उम्र के 5 साल के पहले और 8 साल के पहले हम लोगों को देना पड़ेगा। और ये चीज सिर्फ पॉसिबल है एनिमेशन के साथ। और ऐसे सब्जेक्ट के जो गुरु हैं, माने हुए लोग हैं, सिंपल लोग हैं। आप देखिए, अगर दो इंडस्ट्रियलिस्ट बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट को अगर हम बुलाते तो कम से कम हमारा एक दिन तो खाली अरेंजमेंट करने में चला जाता। और ये भी आपको सीखना है, जब आदमी बड़ा हो जाता है, जितना हम्बल हो जाता है और बड़ा हो जाता है। ये मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस कैंपस को अपना कैंपस समझे। आपके जो भी ख्वाब हैं, आप जो चाहते हैं कि इसमें आने वाले नौजवानों का भविष्य बनने वाला है, आप हमसे बात करें, हम आपके वो सारे जो भी इच्छाएं हैं, स्कीम्स हैं जो आप सोच रहे हैं, उसको हम पूरा करने की कोशिश करेंगे। क्योंकि आई एम कन्विंस्ड यही एक तरीकेकार है मासेस तक पहुंचकर उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस क्रिएट करना, उनके अंदर एक चेंज लाना। आज एनिमेशन के सिवाय होने वाला है नहीं। बच्चों को जो खुश देखना हम चाहते हैं आज गरीब घर के बच्चों में, उनमें एक उम्मीद अगर हम पैदा करना चाहते हैं कि आई कैन ऑल्सो विन इट, मैं भी जीत सकता हूँ, ये उम्मीद दिलाने का काम सिर्फ एनिमेशन के जरिए हो सकता है। आई एम कन्विंस्ड अबाउट इट, एंड देयरफॉर आई एम रिक्वेस्टिंग ऑल ऑफ यू टू प्रोसीड फर्दर, एंड इन केस एनी सपोर्ट इज रिक्वायर्ड we will be there to support you. Aur ek baar aap sabko dil ki mubarakbad, jai hind।